हे गाइस, सो जो मेरी लास्ट वीडियो थी उसके विनर्स हैं सुमी डी के नाम से एक आईडी है और एक आईडी है ऑडियो चैम्बर के नाम से। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, जल्दी से मुझे मेरी जीमेल आईडी पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर और अपना फुल एड्रेस सेंड कर दीजिए। आपको हाफ केजी का पार्सल्स जल्दी ही रिसीव हो जाएंगे 10 to 15 डेज़ के अंदर। और आज की जो ये वीडियो है इसमें भी 2 विनर्स सेलेक्ट होंगे। सो प्लीज़ गाइस, जो मेरी लेटेस्ट वीडियो होती है आप लोग उसी पे कमेंट किया करें। मैं उन्हीं कमेंट में से किन्हीं 2 को सिलेक्ट करूँगी। आप हर वीडियो पे कमेंट ना करें और आगे रेगुलर रहिए। डेली हर वीडियो में गिव अवे होगा, हर कोई ना कोई 2 विनर्स सेलेक्ट होंगे। तो प्लीज़ गाइस डोंट बी सैड, जिन्हें नहीं मिला है मैं हर किसी को सिलेक्ट नहीं कर सकती एक दिन में। तो प्लीज़ डेली कमेंट कीजिए, डेली वीडियोस को वॉच करिए और आपको भी ज़रूर गिव अवे मिलेगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस, जल्दी से मुझे अपना एड्रेस और फ़ोन नंबर मेल कर दीजिए। हे गाइस, व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज की इस वीडियो में आपको अनबॉक्स दिखाऊंगी इन 3 पैकेट्स की। इसमें है रेड किट कैट और आई थिंक इसमें है स्लेट चिप्स और इसमें भी आई थिंक स्लेट चिप्स ही हैं। तो चलिए इनकी अनबॉक्सिंग वीडियो शुरू कर। तो चलिए मैं इसको ओपन करके आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगी ये रेड किट कैट। मेरे पास सीजर नहीं है, मुझे मिली नहीं है एक्चुअली में, तो मैं हाथ से ही खोल रही हूँ इन्हें। ये थोड़ा सा ब्रोकन हो गया एंड ये है रेड किट कैट। कैन यू सी? ओके, सेकंड आई डोंट, ये मेरे को नहीं पता इसमें क्या है। आई थिंक स्लेट चिप्स होंगे। तो चलिए इसे भी ओपन करते हैं। रेड स्लेट चिप्स ही हैं, कैन सी। ओके, मैं इसको ओपन कर लेती हूँ अच्छे से। और दी स्लेट चिप्स। ओके गाइस, तो इसमें है ये 4 रेड कलर के स्लेट चिप्स। फर्स्ट में थी ये किट कैट एंड थर्ड वाले को भी ओपन कर लेते हैं। ओके, इसमें आई थिंक वाइट कलर के स्लेट चिप्स हैं। नहीं, रेड और वाइट इसमें मिक्स हैं। as I could see। तो ये रहे। ओके, तो ये भी थोड़ा सा ब्रोक हुआ है बट इतना ज़्यादा नहीं, इतना तो हो ही जाता है। तो ये आई थिंक वाइट कलर के जो चिप्स हैं ये ज़्यादा बड़े हैं एज़ कम्पेयर टू रेड वन। लुक गाइस। ओके, आई विल सी। ओके गाइस, तो ये मुझे रिसीव हुए हैं। ये है रेड कलर के चिप्स, ये हैं वाइट कलर के चिप्स और ये है रेड किट कैट बार। तो गाइस इनका भी गिव अवे होगा, हाफ केजी 2 विनर्स को मिलेंगे। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ओके गाइस, तो फर्स्ट मैं आपको क्रंच करके दिखाऊंगी रेड कलर के स्लेट चिप्स का। बहुत क्रंची है गाइस। ओके, सेकंड मैं आपको क्रंच करके दिखाऊंगी वाइट कलर के स्लेट चिप्स का। ओके गाइस, अब मैं क्रंच करके दिखाऊंगी आपको रेड किट कैट का।
बहुत हार्ड है गाइस। ओके गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। मैं इस वीडियो के विनर्स नेक्स्ट वीडियो में अनाउंस कर दूंगी। तो गाइस मेरे वीडियोस पे, मेरे चैनल पे रेगुलर रहिए, डेली कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।